हेलो एवरीवान नमस्ते वेलकम और वेलकम बाक टो मैं चैनल और आज मैं आपके साथ हम सभी की फेवरेट रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो देखके पता लग गया होगा पानी पूरी इतना चटपटा पानी की रेसिपी में आपको बताऊंगी और चटपटे आलू की रे तो वीडियो शुरू करते हैं यहां मैंने पैन में डाल दिया है जीरा, खड़ी धनिया, मेथी दाना, काली मिर्च और तेज पत्ता, साथ में थोड़ी सी लॉंग और अजवाईन इसे बिलकुल लो फ्लेम पे अच्छे से रोस्ट करेंगे तो बेसिकली हम यहां पानी पू के रख दिया था और अब इसे मैं अच्छे से मसल रहे हूं, मैश कर रहे हूं ताकि इसका पल्प अच्छे से निकल जाए, अलग हो जाए और इसका बीच जो है वो स्कुईज आउट करके निकाल लेंगे तो इमली लगभग मैंने वन कप ली थी, आपको कम बनाना है तो आ इक बार मिक्सी में भी घुमा सकते हैं, ताकि अच्छे से वो पल्प बन जाए और इसके बाद स्ट्रेइन कर सकते हैं, अगर आप सीडले सिमली ले रहे हैं, तो यहां मैंने च्छान के इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है, और इसके बाद जो हमने मसाला भून के रखा सिंदर उसके इसाब से कर सतके हैं, थोड़ा सा रेच चिली पाउडर, ब्लाक स् knowledge, चार्ड मसाला डालेंगे, अाप सा ग्रीन चिली पेस्ड डाला है मैने और हरा धनिया डाला है, ग्रीन चिली आप अपने इसाब से कम जादा कर सकते हैं, और पानी पूरी का जो मसाला हमने बनाया था वो डालके इसे अच्छे से mix कर लेंगे और हमारा पानी पूरी का चट पटा सा पानी बनके बिल्कुल तयार है आपको सारी quantity ना रिस्क्रिप्शन में मिल जाएगे आप उसे एक बार जरूर चेक करेगा बॉयल डालो में मैंने डाल दिये काला नमक पानी पूरी का मसाला रेट चिली पाउडर और क्रीम चिली पेस्ट थोड़ा सा लेमन जूस डाला है और हरा धन्या डालेंगे इसके बाद इसको इसमें डाल रही है थोड़ा सा इमली का पल्प भी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो यहां हमारा जो पानी पूरी की फिलिंग होती है वो भी बनके तयार है अगर आपके पास बॉयल काले चने है न वो भी इसमें डाले का बहुत बढ़े लगता है और अगर आप प्यास बगरा खाना पसंद करते हैं तो वो भी इसमें अड़ कर सकते हैं बिल्कुल आपकी चोईस है तो यहां हमारा पानी पूरी का पानी और आलू मसाला बनके बिल्कुल तयार है अब बारी है इसे खाने की और इंजॉय करने की तो अपनी पूरियों को फोड़िये प्यार से और इसमें अपना आलू का फिलिंग भरिये थोड़ा से प्याद आप डाल सकते हैं और इसे पानी में डुपकी लगवाई है और इसे इंजॉय करें आपको बहुत मजाएगा खाके वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूग लिएगा